क्या फर्क पड़ता है, और पढ़ना भी नहीं चाहिए। अब कोई वेबसाइट को देखकर डर सकता है क्या? सिर्फ वेबसाइट ही तो है, कोई भूत थोड़ी आ गया सामने। और आज मैं जिन वेबसाइट्स की बात करने वाला हूँ, जो कि कुछ ज्यादा ही अजीबोगरीब एंड खौफनाक है, जिसको देखकर शायद आपको डर भी लगेगा, दिमागी तौर पे ये आपको परेशान भी कर सकता है। तो स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात बता दूं कि प्लीज बच्चे एंड कमजोर दिल वाले इस साइट्स को ना देखें। तो अपने पहले नंबर का वेबसाइट का नाम है lomando.com। तो जैसे ही आप इस वेबसाइट को ओपन करते हो तो सामने आप देखोगे 3 हॉन्टेड डॉल्स एंड 4 मिरर्स को। तो मैं आपको बता दूं कि ये चारों जो मिरर्स है ना, वो एज अ ऑप्शन काम करते हैं। मतलब इन चारों मिरर में कुछ न कुछ स्पेशल छुपा है, तो आप चाहो तो एक एक करके सबको एक्सप्लोर कर पाओगे। पर्सनली मैं मेरा बात करूँ तो मुझे ये चारों मिरर्स को एक्सप्लोर करने में 12 मिनट जितना टाइम लगा था। जैसे ही आप किसी भी मिरर पे टैप करोगे तो मिरर का अंदर भी आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसको आप 1 बाय 1 करके एक्सप्लोर कर पाओगे। अगर आप इस पूरे वेबसाइट को एक्सप्लोर करते हो तो आपको देखने को मिलेगा बहुत सारा स्कैरी पिक्चर्स, हॉन्टेड वीडियोज, क्रीपी एनिमेशन, डिस्टर्बिंग एडियोज, अजीबोगरीब सिंबल्स, किसी और लैंग्वेज में लिखा हुआ बहुत सारा वर्ड्स, जिनको देखकर और सुनकर शायद से आप भी एक पल के लिए डर सकते हो। एंड अगर फिर भी आप इस पूरे वेबसाइट को एक्सप्लोर कर लेते हो तो शायद से आप मेंटली डिस्टर्ब भी हो सकते हो। वैसे तो मुझे 15 मिनट लगा था इस पूरे वेबसाइट को एक्सप्लोर करने में, और बहुत ऐसे सिचुएशन में मैं भी डर गया था। बट मैं आपको एक छोटा सा क्लिप दिखाना चाहूंगा जो कि मैंने इसी वेबसाइट से कलेक्ट किया है, एंड ये क्लिप्स मुझे पर्सनली हॉन्टेड लगा था। तो शायद से आपको ये वीडियो क्लिप्स देख के उतना डरावना ना लगा हो, और जब आप इस वेबसाइट पे विजिट करके खुद से एक्सप्लोर कर रहे होते हो तब आपका पूरा फोकस इस वेबसाइट पे रहता है। तब जब अचानक से कोई वीडियो क्लिप्स प्ले होने लगता है तो यकीन मानो आप भी बहुत ज्यादा ही डर सकते हो। तो वैसे तो इस वीडियो में मैं बात करने वाला था 2-3 वेबसाइट्स का, पर वीडियो बहुत ज्यादा ही लंबा हो जाता, इसीलिए उन वेबसाइट्स को मैं इस वीडियो में ऐड नहीं कर रहा हूँ। पर आपको उन सारे वेबसाइट्स पे भी वीडियो चाहिए तो आप जरूर से ही कमेंट करें। एंड गाइज, मुझे पूरा उम्मीद है कि ये वीडियो आपको जरूर से ही पसंद आया होगा। अगर सच में आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को आप लाइक कर देना। अगर आप भाई को सपोर्ट करना चाहते हो या फिर इस चैनल का वीडियो आपको पसंद आता है तो जरूर से इस चैनल को सब्सक्राइब कर ही देना।